हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आई हूं न्यू चैलेंज के साथ में, जिसमें गाइस आज मैंने लिया यहाँ पे स्पाइसी गोलगप्पे और इसे मुझे फिनिश करना है इन 27 सेकंड में। तो देखती हूँ कि 27 सेकंड में कंप्लीट कर पाऊंगी। हम चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं।